अल्लाह को माफ़ी मांगो यार बस। दरवाज़ा खोल ना, जरा दरवाज़ा खोल। वो तू उधर पैर है, ओए पैर है। हाँ ऐसा वाला नहीं मैं पुलिस है। ओए होए अल्लाह ताला माफ़ करे जी। ये बहुत ज़्यादा तूफ़ान है और इस तूफ़ान ने फैसल मस्जिद के अंदर भी जो है ना वो शीशे तोड़ दिए हैं। सर आपसे गुजारिश है कि ये बहुत ज़्यादा तूफ़ान है, अंदर बाहर एक जैसा माहौल हो गया। ये सर सब अंदर शीशे टूट गए हैं और बहुत ज़्यादा ये अंदर आ गया है। तो अंदर वाले शीशे टूट गए, ये अंदर वाले शीशे टूट गए सर। और उसके अलावा ये सारा जितना भी है ओले मस्जिद के अंदर आ गए सर। जी सर ये हालत है जी। दुआ करें अल्लाह पाक करम फरमाए जी सर। ये सर अंदर वाला हिस्सा है, अंदर वाला हिस्सा तकरीबन चारों तरफ ये सूरत हाल हो गई है। ये वीआईपी साइड है, दूसरी साइड है, तीसरी चौथी, सारों साइडों पे ये सूरत हाल हो गई है सर शीशों की। और बहुत ही सर शीशे टूटे हैं और बहुत बड़ा तूफ़ान आया अल्लाह की तरफ से। अल्लाह पाक करम फरमाए सर।